रखी। ओके गाइस, तो बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो कैसे हो आप सब? अच्छे होंगे। तो भाई तुम्हारा भाई जा रहा है फैक्ट्री, ठीक है। और मैं तुम्हें सीधा सीधा पॉइंट की बात बताता हूँ। और अभी सुबह क्या हुआ था, सुबह मैं डायरेक्ट जो ना फैक्ट्री गया था पहले, ठीक है। मैं डायरेक्ट फैक्ट्री गया था, वहाँ से मैं आया हूँ 12 बजे। मेरे से बोला था तू ऑफिस चला जा, ऑफिस जाके देख लिए जो भी थोड़ा थोड़ा काम है बिजली का वो दिखवा लिए। तो ऑफिस पे जाके मैं उसके बाद में वहाँ से आया और लंच करा। आने के बाद मिस्त्री के पास गया, पहले तो मैं लंच वंच करा, उसके बाद में आया। मतलब ये समझ लो अब दोबारा से मैं कंपनी जा रहा हूँ। क्या लेने? एक दीमक मारने की दवाई, सिर्फ दीमक मारने की दवाई लेने जा रहा हूँ। कंपनी से किसी को भेज देते यार। तो मैं गया, फिर आया, अब जा रहा हूँ, फिर शाम को जाऊँगा मैं, ठीक है। शाम को जाऊँगा क्या, शाम को कहने का मतलब ये है अभी मैं जा रहा हूँ फिर वापसी लौट के आऊँगा। तो आज पूरे दिन पर ये समझ लो लगभग 150 किलोमीटर बाइक चल जाएगी यार आज। मतलब मैं भी साथ में मैं ही चला रहा हूँ, और कौन चला रहा है भाई। 150 किलोमीटर चल जाएगी लगभग, लगभग बता रहा हूँ, ठीक है। तो अभी तो मैं फिलहाल जा रहा हूँ। वहाँ से मैं तुम्हें दिखाता हूँ क्या कौन सी दवाई लेनी है, कौन सी लेकर आनी है और कहाँ मारनी है, क्या क्या काम चल रहा है ऑफिस पे, ठीक है। मैं आपने सारी चीज़ों को शेयर करता हूँ, ठीक है। तो अपन अभी तो चल रहे हैं, देख सकते हो आप, ठीक है। मिलते हैं कंपनी पे, तो मैं दिखाता हूँ मैं कौन सी दवाई लेकर आनी है, क्या है उसका, क्या काम है, क्या करता है, क्या करती है मतलब दवाई, मैं तुम्हें दिखाता हूँ, ठीक है। ओके गाइस, तो अपन पहुंच चुके हैं ऑफिस, ठीक है। तो मैं तुम्हें अंदर का काम दिखाता हूँ, क्या क्या काम चल रहा है और क्या नहीं, और दीमक कहाँ कहाँ है, क्या ये दवाई क्या है, ठीक है। ये ऑफिस है, ये तो ऑफिस है पूरा। मतलब ये जो ना पहले किसी और से लगवाई थी, तो मतलब इसके काम में सफाई नहीं है भाई, नुकसान ही बाकी हुआ है इसमें। तो मैं दिखाता हूँ नुकसान क्या है, ठीक है। ये देखो, यहाँ पे ठेगड़ी, ये क्या है पता ना, समझ में नहीं आई, ठीक है। और बाकी ये देखो, ये हो रही है ना टेढ़ी मेढ़ी, ये है सारा सिस्टम। तो इधर का तो ऑफिस का तो काम ऐसा ही हुआ है। ये देखो, इस कमरे के दिखा रहा हूँ मैं तुम्हें, ऊपर की फिनिशिंग। ये देखो, इसमें ना है ना कहीं भी ऐसे। ऑफिस की तो माँ बहन कर गया, वो पहले करवा ले, वो पता ना कैसे तमाम। ऊपर की ये, ऊपर की जो पट्टी लगाई है ना तुमने, जो लॉक लगाए हैं, और देखो तमाम ऐसी तैसी ये हिसाब किताब बढ़िया है तुम्हारा। लॉक वाला बंगा तो ऊपर से पट्टी लगा रखी है वैसी, जो तुमने देखी हुई होगी बंगा, उसके एक बार वहां में देखते एक बार उसके ऐसा मुंह घूम रही। हाँ ये तो कभी बेहतरीन है, कभी सीधी है, तो तुम्हारे काम में तो बढ़िया फिनिशिंग है। वहां में ना वो तो करवा ही ली है बस, हो सके वहां भी निकलवा में, भरोसा कुछ ना हो। हाँ, ये तुम्हारी सीट जो है ना, ये सीट है ना, तुम कभी भी निकालना चाहो तो निकल जाएंगी ये, वे ना निकले हैं। वो तो पता ना काहे से चिपका दी हैं, चिपकाई हैं, क्या करो समझ में नहीं।
ये है किचन। यहाँ मैं दिखाता हूँ तुम्हें दीमक कहाँ है। ये देखो, ये तमाम दीमक की कटी हुई है ये सब। ये देखो, ये कोने में सब में तमाम में दीमक लगी हुई है। तमाम में दीमक, दीमक की दीमक लगी हुई है। ये सब ये ऊपर रखी हुई है, ये सीड निकली हुई। ये यहाँ की है, मतलब तमाम तुम्हें दिखा रहा हूँ और थोड़ी प्रॉपर तरीके से। ये देखो, ठीक रहा तुम्हें? देखो ऐसे ही टूट रही हैं ये लोग। ये देखो, मतलब ऐसे पड़ रही हैं। देखो इसके पीछे दीमक है। ये देखो, है ना, है। ये लो, देखो। ये देखो, ये सब दीमक की करामात। ये ऐसे उखड़ गया हाथ से ही। ये सब दीमक की करामात। ये डोली दीमक देखिए। ये देखो, ये देखो, दीमक। ये जितने भी हैं ना, ये सब बेकार हो गए। सब बेकार हो गए हैं। ये देखिए, पूरा पूरा बेकार हो गया भाई, पूरा। तमाम में दीमक लग गई, यहाँ भी लग गई। ये देखिए, यहाँ भी सब में, और उसमें भी ऊपर भी, इसमें भी। ये गेट की तो पता ना आएगी। अरे लग गई इसमें भी, लग गई। ये भी लग गई भाई, इनमें भी सब में लग गई।